माना कि तुम जीते हो जमाने के लिए, एक बार जी के देखो हमारे लिए। माना कि तुम जीते हो जमाने के लिए, एक बार जी के देखो हमारे लिए। यादव जी गौर फरमाइएगा, बहुत ही प्यार से शायरी बनाई है आपके लिए। दिल की क्या औकात है आपके सामने, दिल की क्या औकात है आपके सामने। हम तो जान भी दे देंगे आपको पाने के लिए, हम तो जान भी दे देंगे आपको पाने के लिए। शायरी की एक भी लाइन अगर अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में ज़रूर बताइएगा। यादव जी धन्यवाद।